بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما صدق الله العظيم اسٹوڈنٹس لاسٹ لیکچر میں ہم سپلیمنٹری پرابلمس کر رہے تھے موونگ کوآرڈینیٹ سسٹم چیپٹر کے اور اس میں ہم نے کچھ پرابلم کیے تھے اور آج ہم اسی سے آگے نیکسٹ جو پرابلمس آ رہے ہیں وہ اس کو ڈیل کرتے ہیں جو آپ کے ٹاپکس کے ریلیٹڈ ہیں. اب 6.29 پرابلم ہے, اگر بک آپ کے پاس کھلی ہوئی ہے تو وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں, اس کا پیج نمبر 160 ہے. اینڈ اسمال ایکس وائی زیڈ کوآرڈینیٹ سسٹم از روٹیٹنگ ود اینگولر ویلاسٹی اومیگا ریلیٹیو ٹو اے فکسڈ کیپیٹل ایکس وائی زیڈ کوآرڈینیٹ سسٹم having the same origin, find the velocity of a particle fixed in the small xyz system at the point 3, -2 as seen by an observer. Capital xyz system. Ab students, is problem mein جو ہم سے پوچھا جا رہا, پہلی بات ہمیں جو بتایا جا رہا ہے, ہمیں بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایک سمال ایکس وائی زیڈ کوآرڈینیٹ سسٹم ہے اور وہ روٹیٹ کر رہا ہے, اس کی اینگولر ویلاسٹی اومیگا بتا دی گئی ہے ریلیٹیو ٹو دی فکس سسٹم کیپیٹل ایکس وائی زیڈ, ٹھیک ہے, اور دونوں کا اوریجن سیم ہے. ابھی بیٹا جو میں ابھی آپ کو لیکچر دے رہا ہوں اس میں نارملی آج تین پرابلمس ہوں گے, پہلے 6.29, 6.32 اور 6.33. اب ان تینوں پرابلمز میں ایک چیز سیم ہوگی کہ ہمارے پاس جو کوآرڈینیٹ سسٹم ہے, ایک موونگ کوآرڈینیٹ سسٹم ہے اسمال ایکس وائی زیڈ اور ایک فکس کوآرڈینیٹ سسٹم ہے کیپیٹل ایکس وائی زیڈ, دونوں کا اوریجن سیم ہے, سیم اوریجن ہے, ٹھیک ہے. تو اگر اسٹوڈنٹس اوریجن سیم ہوگا تو اس کے رسپیکٹ ہمارے پاس فارمولا جو ہوں گے اپیرنٹ ویلاسٹی کا, ٹرو ویلاسٹی کا, وہ تھوڑے سے چینج ہوں گے ایز کمپیئر ٹو کہ اگر ہم جو ہے وہ اوریجن کو ڈفرینٹ کر دیتے ہیں. ابھی جب ابھی تو جو اس پرابلم میں فارمولا آئے گا وہ تو آپ نے پہلے ایزیلی دیکھا ہوگا, لیکن جو جس میں سیم اوریجن نہیں ہوگا نیکسٹ پرابلم کے اندر, جب آئے گی بات نیکسٹ لیکچر کے اندر, تو اس میں جب اوریجن سیم نہیں ہوگا تو اس وقت تھوڑا سا فارمولے میں مائنر سا ڈفرینس ہوگا, وہ آپ کو میں کلیئر کروں گا. لیکن یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ ابھی ہم بات کر رہے ہیں سیم ریجن پہ کہ سمال ایکس وائی زیڈ موونگ کوآرڈینیٹ سسٹم اور کیپیٹل ایکس وائی زیڈ فکس کوآرڈینیٹ سسٹم دونوں کا اوریجن سیم ہے, ہمیں اومیگا کا پتہ ہے. اب وہ کہتا ہے کہ ایک تو ویلاسٹی بتانی ہے پارٹیکل کی جو کہ فکسڈ ہے ان سمال ایکس وائی زیڈ, ٹھیک ہے, سمال ایکس وائی زیڈ کے اندر پارٹیکل فکسڈ ہے ایٹ پوائنٹ, یہ والا اس پوائنٹ پہ, اور اس کو آبزرور as seen by an observer in the capital XYZ. مطلب کہنے کا کہ فکس کوآرڈینیٹ سسٹم میں ایک آبزرور بیٹھا ہوا ہے اور وہ اسمال ایکس وائی زیڈ جو کہ موونگ کوآرڈینیٹ سسٹم ہے اس کے اندر ایک پوائنٹ ہے 3, -1 جو کہ فکسڈ ہے موونگ کوآرڈینیٹ سسٹم کے اندر, اس کو دیکھ رہا ہے, اس کو آبزرو کر رہا ہے, کون, آبزرور کیپیٹل ایکس وائی زیڈ سسٹم کے اندر, ٹھیک ہے. تو ہم نے بتانا ہے کہ اس کی ویلاسٹی کیا ہوگی, کس کے لحاظ سے, آبزرور کے لحاظ سے جو کہ کیپیٹل ایکس وائی زیڈ سسٹم میں بیٹھا ہوا ہے. تو فرسٹ آف آل مجھے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس ویلاسٹی اگر ہمیں بتانی ہے کسی بھی پارٹیکل کی کسی بھی آبزرور کے رسپیکٹ ایک موونگ کوآرڈینیٹ سسٹم سے فکس کوآرڈینیٹ سسٹم کی طرف, تو اس کا فارمولا آپ نے پڑھا ہوا ہے, وہ کیا ہے کہ اگر تو ہم بات کرتے ہیں کہ یہ والا فارمولا کہ ڈی آر اوور ڈی ٹی فکس ہے, ٹھیک ہے, یہ فکس پوائنٹ پڑا ہوا ہے 3, -2, -1 جو پوائنٹ ابھی بتایا, اس کا یہ فارمولا ہوگا, اس کو نکالنے کے لیے جو ہم فارمولا یوز کریں گے اس پوائنٹ اس کی ویلاسٹی پوائنٹ کی نکالنے کے لیے, تو وہ بتانا ہے ہم نے, یہ فارمولا ہم یوز کریں گے, ٹھیک ہے. اب
स्टूडेंट्स मैं एक बार थोड़ा सा फिर बता दूं आपको, आप शायद सोच रहे होंगे कि सर यहाँ पे वेलोसिटी कैसे हम निकालेंगे, कुछ चीज़ मूव कर रही है नहीं कर रही, ठीक है। तो बेटा देखो, हमारे पास जो मूविंग कोऑर्डिनेट सिस्टम है ना, आपको मैं मिसाल देता हूँ, अगर देखें ये ज़रा, ये देखें हमारे पास ये है फिक्स्ड कोऑर्डिनेट सिस्टम, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, सॉरी थ्री डिमेंशनल बनाना था, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एंड जेड एक्सिस, ठीक है। इसका ओरिजिन ओ है। और इसी तरह एक मैं और सिस्टम लेता हूँ, स्मॉल एक्स एक्सिस, स्मॉल वाई एक्सिस और स्मॉल जेड एक्सिस, ये सिस्टम है। अब ऑब्जर्वर बैठा किस किधर हुआ है, अब मैं रेड से बना रहा हूँ, मतलब वो रेड कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर है, मतलब स्मॉल एक्स वाई जेड के अंदर। ये मतलब पॉइंट हमारे पास है पार्टिकल, जो कि है 3, 1, -2, ठीक है। और जो हमारे पास ऑब्जर्वर है स्टूडेंट्स, वो बैठा हुआ है कैपिटल एक्स वाई जेड सिस्टम के अंदर। यहाँ पे मैं सही कह देता हूँ ऑब्जर्वर बैठा हुआ है, ऑब्जर्वर को ओ से रिप्रेजेंट कर दिया, पार्टिकल को पी से रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे हो क्या रहा है कि ये जो स्मॉल एक्स वाई जेड वाला सिस्टम है, ये क्या है, फिक्स है। स्मॉल एक्स वाई जेड वाला सिस्टम क्या है, वो फिक्स है, ठीक है। और जो कैपिटल एक्स वाई जेड वाला है, सॉरी उलट बोल दिया मैंने, जो स्मॉल एक्स वाई जेड वाला सिस्टम है वो है मूविंग, और कैपिटल एक्स वाई जेड वाला सिस्टम जो है वो है फिक्स्ड, ठीक है। ये इस तरह थोड़ा सा आप इसको जरा कंसीडर करें। अब जरा मैं दोबारा बताता हूँ आपको बात। अब बेटा हमारे पास पार्टिकल ये पड़ा हुआ है, वो फिक्स है स्मॉल एक्स वाई जेड सिस्टम के अंदर, और जो ऑब्जर्वर है वो बैठा हुआ है कैपिटल एक्स वाई जेड सिस्टम के अंदर। और अब ऑब्जर्वर ने देखना है कि इस पार्टिकल पी की वेलोसिटी, कि वो किस वेलोसिटी से मूव कर रहा है, ठीक है। अब पार्टिकल फिक्स है स्मॉल एक्स वाई जेड के जेड सिस्टम के अंदर, लेकिन जारी बात है वो सिस्टम ही मूव कर रहा है, तो फिर जारी बात उसकी कोई ना कोई वेलोसिटी होगी, ठीक है। तो इस रिस्पेक्ट आपने उसको देखना है। उम्मीद है कि आपको ये बात समझ आ गई होगी। अब स्टूडेंट्स देखें, तो उसका फार्मूला जो है वो ये है, फिक्स के लिए ये फार्मूला है कि पार्टिकल फिक्स है और मूविंग कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए फार्मूला ये आ गया। अब इसके लिए मुझे एक डी आर ओवर डी टी चाहिए और एक मुझे ओमेगा क्रॉस आर चाहिए। पहले मैं यहाँ से क्या करता हूँ बच्चों, ओमेगा लिखा, पार्टिकल लिखा, अब ओरिजिन से बताना था पार्टिकल का डिस्टेंस, तो ओरिजिन से डिस्टेंस निकालेंगे। तो आपको पता है कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस फार्मूला आपको लगाना आता है ना, अगर हमारे पास ओरिजिन है ओ 0, 0, 0, अब ओ से पी तक फासला निकाल लें, मतलब डिस्टेंस फार्मूला लगा दें, x2 - x1 मतलब 0 - 3i प्लस उसके बाद 0 - 1j इसी तरह 0 - 2k, ठीक है। मतलब कहने का कि उसको आपने डिस्टेंस फार्मूला लगाया, तो वहां से आपके पास क्या बन जाएगा, ओ पी का रिजल्ट ये आ जाएगा 3i + j - 2k, ठीक है। अब स्टूडेंट्स ओ पी जब निकल आया हमारे पास पोजीशन वेक्टर, अब मुझे इसको आर बोल दिए, अब मुझे एक तो चाहिए था डेरिवेटिव आर का, मैंने डेरिवेटिव निकाला तो कोई भी वेरिएबल नहीं था यहाँ पे, तो जीरो आ गया, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए, और मुझे ओमेगा क्रॉस आर चाहिए, तो ओमेगा क्रॉस आर यहाँ से निकाल लेते हैं, आई जे के ओमेगा की वैल्यू लिखी 5 - 4 - 10 और आर की वैल्यू लिखी वो क्या है 3, 1 - 2। जब इसको स्टूडेंट्स हम यहाँ पे ओपन करेंगे तो हमारे पास ये रिजल्ट बनेगा 18i - 20j + 17k। अब ये सारी वैल्यूज को पुट करेंगे इक्वेशन नंबर 1 के अंदर,
वहाँ से क्या बन जाएगा, 0 प्लस 18i माइनस 20j प्लस 17k। तो यहाँ से ये मेरे पास इस वेलोसिटी से वो पार्टिकल p मूव कर रहा है जिसको ऑब्जर्वर देख रहा था। ठीक है, उम्मीद है कि आपको ये प्रॉब्लम समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है प्रॉब्लम 6.32। वो कहते हैं एन स्मॉल एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम रोटेट्स विद एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा कॉस टी आई प्लस साइन टी जे प्लस टी विद रिस्पेक्ट टू अ फिक्स्ड कैपिटल एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम हैविंग द सेम ओरिजिन इफ द पोजिशन वेक्टर ऑफ अ पार्टिकल इज गिवन बाय। वो क्या है, स्मॉल आर ये बताया हुआ है, फाइंड करना है ए की वैल्यू, ए क्वेश्चन फाइंड करना है। एक तो अपेरेंट वेलोसिटी बतानी है, दूसरा आपने बतानी है ट्रू वेलोसिटी एट एनी टाइम टी। ठीक है, अब यहाँ पे स्टूडेंट्स वही बातें कि मूविंग कोऑर्डिनेट सिस्टम है स्मॉल एक्स वाई जेड और वो रोटेट कर रहा है, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है उसकी विद रिस्पेक्ट टू फिक्स कोऑर्डिनेट सिस्टम और दोनों का ओरिजिन सेम है। बस ये चीज़ नोट करनी है कि यह इस क्वेश्चन में ओरिजिन सेम दिया या नहीं दिया, तो इन दोनों इस क्वेश्चन में भी ओरिजिन सेम है दोनों का, दोनों सिस्टम्स का। तो फिर आपने बताना ही है अब इनकी अपेरेंट वेलोसिटी और ट्रू वेलोसिटी। अब वेलोसिटी जब ओरिजिन सेम हो तो उस वक्त अपेरेंट वेलोसिटी और जो ट्रू वेलोसिटी है उसका फार्मूला आपने पढ़ा था। अपेरेंट वेलोसिटी का फार्मूला यह था कि डी आर ओवर डी टी, ऐसे मूविंग बता देनी है, और ट्रू वेलोसिटी का फार्मूला यही पढ़ा था आपने, डी आर ओवर डी टी डी फिक्स डी आर ओवर डी टी एम मूविंग प्लस ओमेगा क्रॉस वी। तो ये ट्रू वेलोसिटी का फार्मूला है, अगर किसी को याद नहीं है तो अपने प्रीवियस लेक्चर के नोट्स निकाले वहाँ से देख ले कि अपेरेंट वेलोसिटी मैंने जब हमारे पास सेम कोऑर्डिनेट सिस्टम थे तो उस वक्त सिंपल ये थी और जो ट्रू वेलोसिटी वो थी ये। ठीक है, अब मेरा टारगेट क्या है, ओमेगा की वैल्यू लिखी, आर लिखा जो मुझे दिया हुआ था क्वेश्चन में वो एज इट इज लिख दिया। अब डी आर ओवर डी टी निकालना था अपेरेंट वेलोसिटी के लिए, इसका टाइम के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव ले लिया तो क्या आ जाएगा, कॉस टी आई प्लस साइन टी जे प्लस के आ जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया यहाँ पे अपेरेंट वेलोसिटी। अब ट्रू वेलोसिटी निकालनी है, उसके लिए डी आर ओवर टी टी ऑलरेडी फाइंड हो चुका है, और ओमेगा क्रॉस आर निकालना है तो ओमेगा और आर की वैल्यू दी हुई है, कॉस टी साइन टी अवन साइन टी माइनस कॉस टी और टी। ये पुट करने के बाद इसको सॉल्व कर लें, इसको ओपन करेंगे स्टूडेंट्स तो ये चीज़ ओपन होकर आ जाएगी हमारे पास। ये सारी मैंने कैलकुलेशन की हुई है, आप लोग इसको खुद जब बैठ के कैलकुलेट करोगे तो आपको बात क्लियर हो जाएगी। ठीक है, फिर ये आ जाएगा, ये सारे सिंप्लीफिकेशन आपको आती है और इसके बाद ये चीज़ बन जाएगी, टी साइन टी प्लस कॉस टी आई प्लस जे साइन टी माइनस टी कॉस टी माइनस के। ठीक है, ओमेगा क्रॉस आ गया, ओमेगा क्रॉस आर आ गया। अब ओमेगा क्रॉस आर की वैल्यू और टी डी आर और डी टी दोनों की वैल्यू को पुट इक्वेशन नंबर वन में करना है, तो वहाँ से हमारे पास ये पुट करेंगे तो के के से कैंसिल हो गया, तो रिमेनिंग हमारे पास क्या रह गया सिंप्लीफाई करने के बाद, टी साइन टी प्लस टू कॉस टी आई प्लस टू साइन टी माइनस टी कॉस टी जे। तो ये चीज़ हमारे पास आ गई ट्रू वेलोसिटी। ठीक है जी, देखो बेटा क्वेश्चन समझ आ जाए तो और फार्मूला पता हो तो क्वेश्चन सॉल्व करना मुश्किल नहीं होता। ठीक है जी, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 6.33। वो कहते हैं अपेरेंट, अब देखो उसने वो लिखा है डिटरमन करना है, वो कहते हैं अपेरेंट एक्सेलरेशन करना है आपने ऑफ द पार्टिकल ऑफ प्रॉब्लम 6.32। वो कहते हैं वही प्रॉब्लम है जो 6.32 में आपने पढ़ा था, मतलब वही ओमेगा की वैल्यू यूज़ करनी है, वही आपने जो है वो आर की वैल्यू यूज़ करनी है। तो आपने बताना है एक तो अपेरेंट एक्सेलरेशन बताना है और एक आपने ट्रू एक्सेलरेशन बताना है। अब आपको बेटा पता होना चाहिए कि ये दोनों फार्मूला ट्रू एक्सेलरेशन और अपेरेंट एक्सेलरेशन का फार्मूला मैंने पढ़ाया था आपको, वो अगर किसी को याद नहीं है तो वो अपनी प्रीवियस नोट्स खोल के देखे तो वहाँ पर लिखा होगा, उसको समझ आ जाएगी, या प्रीवियस लेक्चर को सुन लें। ठीक है, और दूसरे नंबर पर स्टूडेंट्स जारी बात है उसने कहा 6.32 प्रॉब्लम के रिस्पेक्ट ही हम यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब है दोनों का ओरिजिन सेम है, मतलब स्मॉल एक्स वाई जेड सिस्टम का भी और कैपिटल एक्स वाई जेड सिस्टम का भी ओरिजिन सेम है। और अगर ओरिजिन सेम है तो फार्मूला हमारे पास कौन सा लगेगा, वो आपने पहले पढ़ा हुआ है। ठीक है, तो फार्मूला दिखा देता हूँ आपको, पहले तो फार्मूला लगेगा डबल डेरिवेटिव का जो कि अपेरेंट वेलोसिटी के लिए, तो वो ये अपेरेंट वेलोसिटी के लिए फार्मूला आपका डी स्क्वायर आर ओवर डी टी स्क्वायर, मतलब डबल डेरिवेटिव अगर हम आर का निकाल लें तो वहाँ से हमारे पास वहाँ से एक्सेलरेशन आ जाएगा और वो अपेरेंट एक्सेलरेशन होगा। और हमारे पास जो स्टूडेंट्स ट्रू एक्सेलरेशन है दूसरे पार्ट वाला, उसमें क्या है, उसमें ये फार्मूला होता है डबल डेरिवेटिव ऑफ आर विद रिस्पेक्ट टू टी फिक्स्ड पे, वो इज इक्वल टू होता है डी स्क्वायर आर ओवर डी टी स्क्वायर, मतलब फिक्स कोऑर्डिनेट सिस्टम वाला मूविंग कोऑर्डिनेट सिस्टम वाला जो अपेरेंट वेलोसिटी में भी बताया, अपेरेंट एक्सेलरेशन में बताया,
प्लस डी ओमेगा ओवर डी टी क्रॉस आर प्लस टू ओमेगा क्रॉस डी आर ओवर डी टी प्लस ओमेगा क्रॉस आर। ठीक है, अब ये फार्मूला है, ये हमने पढ़ा हुआ ट्रू एक्सेलरेशन का। इस फार्मूले के अकॉर्डिंग आपने चीज़ें निकाल लेनी है, मतलब डबल डेरिवेटिव निकालना है आर का, वो ऑलरेडी पहले आप एक्सपीरियंस से निकाल चुके होंगे, फिर उसके बाद ओमेगा का डेरिवेटिव लोगे टाइम के रिस्पेक्ट, फिर उसका क्रॉस लोगे आर के साथ, फिर इसी तरह आर का डेरिवेटिव लोगे टी के रिस्पेक्ट, फिर उसका क्रॉस प्रोडक्ट लोगे ओमेगा के साथ, फिर ट्रिपल डेरिवेटिव ये लोगे क्रॉस प्रोडक्ट लोगे, तो फिर आपने वैल्यूज पुट करनी है तो आपके पास आंसर आ जाएगा। अब उस फार्मूले को जहन में रखते हुए आपने प्रॉब्लम को देखते जाना है। पहला चीज़ हमें पहली चीज़ बतानी है कि पेरेंट हमें एक्सेलरेशन बताना है, तो उसके लिए सिंपल डबल डेरिवेटिव है। पहले सिंगल डेरिवेटिव लिया, वो कॉस टी आई प्लस साइन टी जे प्लस के, और फिर उसके बाद इसी का डबल डेरिवेटिव ले लिया इसी का, तो वो आ जाएगा हमारे पास, इसी का लेंगे तो माइनस साइन टी आई प्लस कॉस टी जे। तो ये हमारे पास स्टूडेंट्स अपेरेंट एक्सेलरेशन आ गया ए पार्ट। अब मुझे निकालना है ट्रू एक्सेलरेशन, तो ट्रू एक्सेलरेशन के लिए मुझे एक तो ये वैल्यू निकल आई डबल डेरिवेटिव की मूविंग पे। अब यहाँ से ओमेगा क्रॉस आर निकालना है, तो ओमेगा की वैल्यू लिखी टी साइन टी प्लस कॉस टी आई प्लस साइन टी माइनस टी कॉस टी जे माइनस के। फिर उसके बाद ये स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने डायरेक्ट सॉल्व किया, क्योंकि प्रीवियस मैंने आपको प्रीवियस प्रॉब्लम में ओमेगा क्रॉस आर के निकाल के दिखाया था, ये ओमेगा क्रॉस आर मैंने यहाँ पे पूरे ये तीन चार स्टेप्स करके हमने ये निकाला था। ठीक है, क्योंकि डाटा सारा हम प्रीवियस क्वेश्चन का यूज़ कर रहे हैं, तो इस वजह से ओमेगा क्रॉस आर को भी प्रीवियस क्वेश्चन से वैल्यू यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन में आपको वो क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आएगा और आपको साथ जो है बता दिया जाएगा जी आपने एक्सेलरेशन निकालना है, ठीक है, ट्रू एक्सेलरेशन और पेरेंट एक्सेलरेशन, तो उसके लिए आपको जारी पता वहाँ पे तो ये प्रॉब्लम नहीं दिया होगा कि पीछे ये ओमेगा क्रॉस आर की वैल्यू, तो वहाँ पे आपको ओमेगा क्रॉस आर की वैल्यू खुद जैसे कैलकुलेट करनी पड़ेगी, जिस तरह मैंने आपको कैलकुलेट ऊपर वाले क्वेश्चन में करके दिखाई है। इस वजह से ये वाली वैल्यू मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दी है। ठीक है, अब नेक्स्ट है स्टूडेंट्स, दो चीज़ें फाइंड हो गई। अब ओमेगा क्रॉस डी आर ओवर डी टी, अब जब डी आर ओवर डी टी ये हमारे पास है ये वाली चीज़ कॉस टी आई प्लस साइन टी जे प्लस के, और साथ ओमेगा क्या है वो भी दिया हुआ है, वो हमारे पास ये है कॉस टी आई प्लस साइन टी जे प्लस के। अब इन दोनों का अगर बच्चों हम क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, आपने बात ये पढ़ी हुई है कि अगर सेम वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट लें आई क्रॉस आई, बेटा आंसर क्या आता है, ज़ीरो आता है, क्योंकि दोनों के दरमियान एंगल जो होता है वो कितना होता है, ज़ीरो का होता है, और साइन ज़ीरो जो होता है वो ज़ीरो होता है, इस वजह से यहाँ पे ज़ीरो आ गया। इसी तरह से अब डी ओमेगा ओवर डी टी क्रॉस आर निकाल लें, तो पहले मुझे ओमेगा का टाइम के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव लेना पड़ेगा, ओमेगा का टाइम के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव ये भी पहले लिया हुआ हमने प्रीवियस क्वेश्चन में, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, वो लिख लिया हुआ था तो साथ आर हमें पता है। ठीक है, तो लिखेंगे आई जे के इसका आंसर जो था माइनस साइन टी कॉस टी ज़ीरो, पर आर था साइन टी माइनस कॉस टी टी। इसको ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद हमारे पास ये रिजल्ट बन जाएगा टी कॉस टी आई प्लस टी साइन टी जे। अब लास्ट वाली बात हमें जो उस फार्मूले में चाहिए थी वो ओमेगा क्रॉस आर चाहिए था, तो उसके लिए बच्चों हम क्या करेंगे, अब देखें ओमेगा क्रॉस आर की वैल्यू तो हम ऑलरेडी हमें पता है, ओमेगा क्रॉस आर की वैल्यू तो ऑलरेडी हमें पता है और ओमेगा की वैल्यू भी पता है। ठीक है, तो अब इस सारे को एक वेक्टर मानेंगे, इस सारे को एक वेक्टर मानेंगे, जस्ट लाइक ऐसे इसको आप समझ लें कि ये ए है, या समझ लें वी वेक्टर, इसको समझ लें डब्ल्यू वेक्टर सारे को, तो वी क्रॉस डब्ल्यू क्या निकाल कैसे निकालते हैं हम लोग, ऐसे निकालते हैं ना आई जे के, या फिर वी की वैल्यू पहले वी वन वी टू वी थ्री, फिर डब्ल्यू डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू डब्ल्यू थ्री, ठीक है ऐसे निकालते हैं ना, तो यहाँ पे इसको एक वेक्टर समझना, सारी पता उसकी वैल्यू हमारे पास आ चुकी है, तो इस वजह से हम एक ही समझेंगे। अब स्टूडेंट्स इसको ओपन कर लें, ओमेगा की वैल्यू थी कॉस टी साइन टी वन, और ओमेगा क्रॉस आर की वैल्यू थी हमारे पास टी साइन टी प्लस कॉस टी साइन टी माइनस टी कॉस टी माइनस वन। इसको बेटा ओपन करेंगे, ये मैंने ओपन किया हुआ है, फिर कुछ चीज़ें कैंसिल हो जाएंगी, कुछ चीज़ों को अरेंज करेंगे, तो एट द एंड हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, ओमेगा क्रॉस आर टी कॉस टी माइनस टू साइन टी आई प्लस टू कॉस टी प्लस टी साइन टी जे माइनस टी कैंसिल आ जाएगा। अब ये सारी वैल्यूज को पुट करेंगे इक्वेशन नंबर जो ऊपर बताई थी आपको टू एक्सेलरेशन वाली इक्वेशन, उसमें पुट करेंगे ये वाला क्वेश्चन जिसमें जो फार्मूला था इसमें वैल्यूज पुट की, पुट करने के बाद हमारे पास रिजल्ट बनेगा एट दी एंड सॉल्व करने के बाद।
आई वाले को आई वाले के साथ, जे वाले को जे वाले के साथ, के वाले को के वाले के साथ मिलाने के बाद ये बनेगा माइनस थ्री साइन टी प्लस टू टी कॉस टी आई प्लस थ्री कॉस टी प्लस टू टी साइन टी जे माइनस टी के। ठीक है, ये हमारे पास रिजल्ट बन जाएगा। होपफुली स्टूडेंट्स यू अंडरस्टैंड दिस लेक्चर। स्टूडेंट्स इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन राइट इन कमेंट बॉक्स और इन व्हाट्सएप ग्रुप। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।